तो मैं लेके आ चुका हूँ मोबाइल में कनेक्ट करने पूरा सामान। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले मैंने ये लाया है फोर्स का HUV, फिंगर्स कंपनी का है। ये मेरे को पड़ा 400 रुपये, खोल के बता रहा हूँ। ये मेरे को 400 रुपये पड़ा है, एकदम ओरिजिनल है। ठीक है, इसका मस्त केबल भी अच्छा लंबा खासा है। ठीक है, दूसरा ये मेरे पास जेब्रॉनिक्स का है माउस, इसको ही बता रहा हूँ। ये जेब्रॉनिक्स का माउस मेरे को 330 रुपये का पड़ा। इसके बाद ये OTG 150 रुपये का पड़ा मेरे को, टाइप सी का। इसके बाद हम लोग का सबसे मेन सामान कीबोर्ड। ये हम लोग का कंसिस्टेंट का कीबोर्ड है। ये मेरे को ना 500 के अराउंड पड़ा है, 550 के अराउंड पड़ा है। इसमें लाइट वेट सब जलता है। ये मेरा कंसिस्टेंट का कीबोर्ड है। पीछे आगे ये वायरलेस नहीं है, ये केबल वाला है। अच्छा है ना केबल का भी। तो ऐसे ही वीडियो मेरे अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।